गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज हम जो है अपने चैनल में इंटूबेशन ट्रॉली के बारे में एक्सप्लेन करना चाहेंगे। और आप देख सकते हैं कि हम लोग ये इंटूबेशन करने के लिए पेशेंट को क्या क्या यूज कर सकते हैं, उस ट्रॉली को तैयार किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि नंबर 1 पे लैरिंगोस्कोप है, ये मैक्वाई लैरिंगोस्कोप। इसके मैक्वाई ब्लेड 4 नंबर और 3 नंबर भी है। इसमें एडल्ट और जो है एडल्ट में मेल और फीमेल को इंटूबेट करने के लिए जो है कि ट्रॉली तैयार की गई है। इंटूबेशन के लिए दूसरा जो है कि कभी कभी इमरजेंसी में हम लोग इंटूबेट नहीं कर पाते हैं तो आईजेल का प्रयोग करते हैं जो है, फिर आईजेल पे वेंटिलेट कर लेते हैं इमरजेंसी में मरीज को। उसके साथ आप देख सकते हैं एंडोटेकियल ट्यूब 7.5, 7, 8.5, 8 नंबर के ट्यूब जो है कि हम लोग रखते हैं। और ये एयरवे रखते हैं, 2 जो है कि साइज़ के एयरवे रखते हैं। और ये जो है 3 नंबर के, 4 नंबर के, 5 नंबर के एनेस्थीसिया मास्क रखते हैं पेशेंट को एनेस्थीसिया देने के लिए। और ये राइल्स ट्यूब और जो है कि जेली रखते हैं साथ में। और उसके साथ में कभी कभी पेशेंट को इंटूबेट करते समय पेट में हवा भर जाती है तो उसको निकालने के लिए आरटी और मैगिल फॉर्सेप्स से आरटी डाल के उस हवा को निकाल देते हैं। और ट्यूब डालने के बाद ये जो है इससे हम लोग फिक्सेशन करते हैं, ट्यूब का फिक्सेशन। ये हमारा जो है कि डायनाप्लास्ट का कटा हुआ डिजाइन, और ये फिक्सेशन राइस ट्यूब फिक्स करने के लिए है दोस्तों। और ये आप देख सकते हैं इमरजेंसी में सक्शन करना हो, सलाइवा भरा हो पेशेंट के मुंह में, तो उसके लिए जो है कि सक्शन के लिए ये सक्शन कैथेटर रखा हुआ है। और आप ये देख सकते हैं दोस्तों, ये लंबी सी है, इसको बुजी बोलते हैं। ये इमरजेंसी में इंटूबेशन में बहुत हेल्प करती है और इसे हम यूज करते हैं। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।